बारिश तेज हो रही थी। वही छोटी बिल्ली जिसका नाम मिशी था, भीगी राह पर चल रही थी कल तक जिसके साथ वह खेलती थी। वो बच्चा आज कहीं नहीं था। मिशी बार बार पीछे मुड़कर देखती, मानो उम्मीद थी कि वह लौट आएगा। ठंडी हवा में उसका शरीर कांप रहा था, लेकिन वह उसी रास्ते पर बैठी रही जहां से वो हर रोज उसे स्कूल छोड़ने जाता था। बूंदें उसकी मूंछों से फिसल रही थी, पर उसकी आंखों में सिर्फ इंतजार था, एक छोटे दिल का बड़ा प्यार जो बारिश में भी बुझा नहीं।